मोस्टली हमें फोन कौन दिलाता है? माँ बाप। हमारे फोन में सबसे कम फोटोज किसकी? माँ बाप की। जिंदगी में हर सिचुएशन में कौन हमारे साथ खड़ा है? माँ बाप। हम सबसे कम किसके साथ बैठते हैं? माँ बाप के साथ। हमारी सबसे ज्यादा और सच में चिंता किसको है? माँ बाप को। और हम सबसे कम बात किससे करते हैं? माँ बाप से। तो जनाब, ये तो दुनिया है, आती रहेगी और काम निकालती रहेगी। वक्त रहते कदर कर लो, क्योंकि माँ बाप के अलावा दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जो बिन मतलब के तुम्हारा हाल पूछेगा।